नुक्ते की बात। बहुत सारे मरीज सर्दियों में ये भी कहते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे सांस का ऐसा मसला है कि मैं जब सांस लेता हूँ तो सांस की आवाज़ें आती हैं, सीटियाँ बजती हैं, विस्लिंग होती है। अगर आपको सांस लेने के साथ सीटियाँ बजती हैं या आवाज़ें आती हैं सांस लेने के साथ, तो उसकी एक खास दवाई होती है स्पंजिया 200। अगर आप स्पंजिया 200 पावर की एक खुराक रोज़ाना लें तो ये आपका मसला हल हो जाएगा। बहुत शुक्रिया।